نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في اخر سوره الحج اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون فقال عز وجل كما ورد في سورة البقرة ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. دیکھیے جہاں تک خدمت خلق کا تعلق ہے اس کا ایک کانسیپٹ وہ ہے کہ جو آفاقی ہے پوری دنیا میں پایا جاتا ہے, کسی مذہب کے ساتھ خاص نہیں ہے, کسی قوم کے ساتھ خاص نہیں ہے, کسی ملک کے ساتھ خاص نہیں ہے, کسی طبقے کے ساتھ خاص نہیں ہے. ہیومن لیول, بیسک ہیومن موریلٹی, ہندو ہوں, سکھ ہوں, پارسی ہوں, عیسائی ہوں, مسلمان ہوں, سب کے سب, مشرق کے ہوں, مغرب کے ہوں, شمال کے ہوں, جنوب کے ہوں, سب کے نزدیک متفق علیہ ہے خدمت خلق کہ بھوکے کو کھانا کھلایا جائے, پیاسوں کے لیے پانی کا بندوبست کیا جائے, سبیلیں لگائی جائیں, کنویں کھودے جائیں, بیماروں کی دوا دارو کا اہتمام کیا جائے, ان کے علاج معالجے کا انتظام کیا جائے, ان کی عیادت کی جائے, ان کو بک اپ کیا جائے, ان کی دلجوئی کی جائے, یتیموں کی سرپرستی کی جائے, ان کی تربیت کا, ان کی تعلیم کا بندوبست ہو, یتیم خانے کھولے جائیں تاکہ وہ بھی دوسرے اور جو بچے ہیں والدین کا سایہ جن کے سروں پر ہے انہی کی طریقے سے وہ بھی ملک اور قوم کے اچھے شہری بننے کے قابل ہو جائیں, بیواؤں کے لیے کوئی ایسا امدادی کار ہو, پھر مسافروں کے لیے, اسی زمانے میں مسافر خانے ہوتے تھے, یہ دھرم شالائیں ہوتی تھیں ہندوؤں کے ہاں, یہ بڑے پن کے کام تھے, بڑے ثواب کے کام سمجھے جاتے تھے کہ مسافر وہاں آئے, ٹھہرے, دال روٹی بھی کھائے اور اس سے اس کے اوپر کوئی چارج نہ ہو, کوئی اس سے پیسے نہ لیے جائیں, یہ کام بھی ہوتے تھے. یہ سارے کام وہ ہیں کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ یونیورسل ہیں, گلوبل ہیں, ہر قوم میں, ہر مذہب میں ان کا تصور موجود ہے, کم و بیش کسی کے ہاں اس پر زیادہ امفیسس ہے, کسی کے ہاں قدرے کم ہوگا, لیکن یہ بیسک ہیومن مورلز اور بیسک ہیومن موریلٹی سے متعلق مسئلہ ہے. اور اس میں اس حد تک ہمیں احادیث کے اندر کیفیت ملتی ہے ایسی تمثیلی انداز کے اندر کہ شاید دنیا میں کہیں اور وہ تصور اس درجے کا موجود نہ ہو, کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن وہ اپنے کسی بندے سے شکوہ کریں گے, اے میرے بندے میں بھوکا تھا, میں نے تجھ سے کھانا مانگا, تو نے مجھے کھانا نہیں دیا. وہ بندہ کہے گا اللہ تو اس سے پاک ہے, اعلیٰ ہے, برتر ہے کہ تجھے بھوک لگے, تجھے کھانے کی ضرورت ہو. اللہ فرمائے گا دیکھو میرے فلاں بندے نے تم سے, وہ بھوکا تھا, تم سے کھانا مانگا تھا, تم نے نہیں دیا, وہ میں ہی تو تھا. اس سے بھی آگے اللہ شکوہ کرے گا کہ میرے بندے میں ننگا تھا, میں نے چاہا کہ تم میرا تن ڈھانپ دے, تو نے نہیں ڈھانپا. وہ کہے گا معاذ اللہ, معاذ اللہ, معاذ اللہ, اللہ اے اللہ تو اس سے بہت بلند ہے, بالا ہے کہ تجھے کوئی اوریانی لاحق ہو. اللہ فرمائے گا میرا فلاں بندہ جس کے پاس تن ڈھانپنے کو کپڑا نہیں تھا, اس نے تجھ سے سوال کیا تھا, وہ میں ہی تو تھا. تو اس سے اونچا تو کوئی تصور ممکن ہی نہیں ہے. اس اعتبار سے میں جو آیات میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی ہیں ان کے حوالے سے تھوڑی سی وضاحت کرنا چاہتا ہوں
کہ اس طرز کی خدمت خلق کا معاملہ جو ہے اس کا ہمارے دین میں کیا مقام ہے. سورہ حج کی لاسٹ بٹ ون آیت ہے، یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون. اے ایمان کے دعوے داروں، رکوع کیا کرو اللہ کی جناب میں، سجدہ کیا کرو اللہ کی جناب میں، اللہ کی پرستش کرو، اس کی اطاعت کرو اور اچھے کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے، رکوع و سجود میں جو ریچولز ہیں ورشپ کے، موڈز آف ورشپ، وہ آ گئے. اور عبادت کا لفظ انتہائی جامع ہے، پوری زندگی میں ہر اعتبار سے اللہ کے احکام کی اطاعت کرنا اس کا لازمی جز ہے. جب یہ ساری چیزیں کور ہو گئیں تو وفعل الخیر سے کیا مراد ہے؟ پھر کون سا خیر باقی رہ گیا جس کے لیے یہ اضافی الفاظ آئے کہ وفعل الخیر لعلکم تفلحون، کہ تم خیر کے کام کرو، بھلے کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. تو اس سے یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ ہے خدمت خلق. اس لیے کہ دیکھیے، ایک تو یہ ہے کہ عبادت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ زکوٰۃ ادا کر دیں، آپ کے مال میں جتنی زکوٰۃ بنتی تھی وہ آپ نے دے دی، عبادت کا اور اطاعت کا حق تو ادا ہو گیا. اب اس سے زیادہ مال خرچ کرنا غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے، بیواؤں کے لیے، بھوکوں کے لیے، حاجت مندوں کے لیے، یہ گویا کہ اب کار خیر شمار ہوگا. وفعلوا الخیر لعلکم تفلحون، اور بھلے کام کرو، نیک کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ. اسی کی تائید ہوتی ہے آیت البر سے، کہ یہ آیت مبارکہ بڑی عظیم آیات میں سے ہے قرآن حکیم کی. ویسے بھی لمبی آیت ہے، یہ پوری ایک آیت تھی میں نے اس کی تلاوت کی ہے. اور یہ قرآن مجید کی مفہوم کے اعتبار سے، معنی کے اعتبار سے عظیم ترین آیات میں سے. لَيْسَ الْبِرَّ أَن تُوَلُّوا وُجُوهَكُمْ قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ. نیکی، اصلی نیکی یہ نہیں ہے، یا تمام نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق یا مغرب کی طرف کر دو، رکوع کرو، سجود کرو. یہ سارے جو بھی فزیکل ایکٹس آف ورشپ ہیں یہ سب اس کے اندر آ گئے. ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. اصل نیک وہ ہے جو سب سے پہلے تو ایمان کی شرط پوری کرے، ایمان لائے اللہ پر اور یوم آخر پر اور فرشتوں پر اور کتابوں پر اور نبیوں پر. اور اس کے بعد، یہ تو ایمان کی بات ہوئی، ہر شخص سمجھ لے گا کہ واقعی ایمان تو مقدم ہے ہر شے پر، ایمان کے بغیر تو کوئی عمل اللہ کو قبول نہیں ہے. لیکن اس کے بعد عمل جو بیان کیا گیا، سب سے پہلا اعمال میں سے، وہ ہے خیرات، حسنات، لوگوں کو ان کی تکلیفوں میں دیکھ کر اپنا مال ان پر خرچ کرنا. اگرچہ مال طبعاً محبوب ہے، محبوب ہونے کے علی رغم کہ مال سب کو پسند ہے، کس کو پسند نہیں ہے، مال محبوب شے ہے، لیکن وہ یہ کہ ان کے لیے وہ لوگ آت المال علی حب ہی، اس کی محبت کے علی رغم انہوں نے مال خرچ کیا. آت المال علی حب ذوی القربا، قرابت دار، رشتہ دار، والیتامہ، یتیم، والمساکین، وابن السبیل، مسافر، وسائلین، دست سوال دراز کرنے والے، مانگنے والے، وفر رقاب، اور گردنوں کو چھڑانے میں. رقبہ کہتے ہیں گردن. اس کی معنی کیا ہے کہ اگر کوئی غلام ہے تو اپنے مال سے اس کو خرید کر آزاد کر دیا جاتا تھا، یہ بہت بڑی نیکی تھی. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل کا دفتر ہے، اس میں سب سے روشن باب یہی ہے کہ غلاموں اور کنیزوں میں سے جو اسلام لے آئے تھے اور انہیں ان کے کافر اور مشرک آقا ستا رہے تھے، مار رہے تھے، تکلیفیں پہنچا رہے تھے، انہوں نے جو بھی ان کے آقاؤں نے منہ مانگے، دام مانگے، ان پر خریدا اور آزاد کر دیا. یہ پھر رقاب ہے. اور اسی کا ایک مفہوم یہ بھی آتا ہے کہ اگر کوئی شخص قرض میں اس طریقے سے جکڑا جائے کہ لاکھ کوشش کے باوجود نہیں نکل پا رہا، تو بجائے اس کے کہ آپ اس کو صرف کچھ تھوڑی سی مدد کرتے رہے کہ سسٹین تو کر سکے اپنے آپ کو، سبسسٹنس تو ہو جائے، نہیں، کوئی لمپ سم قسم کی مدد ایسی دی جائے کہ وہ سارے قرضوں سے نجات پا کر دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے. کوئی کاروباری آدمی کسی وقت اس طریقے سے گر جائے کہ وہ اسے نکل نہ پا رہا ہو، تو پھر اسے لمپ سم بڑی امداد دے کر، بجائے اس کے کہ اسے مستقل خیراتی بنا دیا جائے، خیرات کے اوپر گزارا کرتا رہے، اسے دوبارہ اتنی امداد دی جائے کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو کر اور وہ اس برادری کا، اس معاشرے کا ایک ریسپیکٹیبل، باعزت جو ہے شہری اور فرد بن جائے. یہ غور کرنے کی بات ہے
इसके बाद फरमाया वा अकाम सलात व आता ज़का, और कायम की उसने नमाज और अदा की ज़कात। यहां दो नुक्ते समझने के हैं। अगरचे एक एतबार से हम कहते हैं असलात व इमादुद्दीन, नमाज जो है वो तो दीन का सुतून है, और ये भी बात सही है, अहादीस में आई है कि क़यामत में जब इंसानों का हिसाब होगा तो सबसे पहले नमाज का हिसाब लिया जाएगा। रोज़े महशर के जहाँ गुदास बवद अवली पुरशिशे नमाज बवद, ये भी सही है। इसके बावजूद यहाँ नमाज का जिक्र बाद में लाया गया, वह आतल माल अला हुब्बिहि ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वबन सबील वसाइलीन वफ़िरक़ा, ये पहले लाया गया। गोया के इबादात पर मुकद्दम है इंसान के अंदर इस जज्बे का होना कि वो अपने माल को जो तबान मरहूब है महबूब उसको खर्च करें, गरीबों मोहताजों जरूरतमंदों की जरूरतों को पूरा करने के लिए, ये गोया के नमाज से मुकद्दम है। जब बहस हो रही है नेकी किसे कहते हैं तो नेकी के एतबार से, अगर अरकान दीन की बात होगी तो कलमे शहादत के फौरन बाद नमाज, दोनों अल इस्लाम वाला खमसिन शहादत अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह व इकाम सलाते व इताए ज़कात व सौम रमज़ान व हज्जुल बैत, कलमा शहादत के फौरन बाद नमाज। लेकिन यहां बहस ये है, मौजू क्या है कि नेकी क्या है, नेकी किसे कहते हैं, खैर क्या है, खैरुन नास कौन शुमार होगा, लोगों में बेहतर आदमी कौन है। तो वहां मालूम हुआ कि ईमान के फौरन बाद इंसान के अंदर यह सलाहियत कि वो अपना माल खर्च करे जरूरतमंदों की जरूरत पूरा करने के लिए, मोहताजों की एहतियात को रफा करने के लिए, यतीमों के लिए, मसाकीन के लिए, मुसाफिर भी पुराने ज़माने में चूँकि होता था और आज भी हो जाता है, बसा औकात कोई मुसाफिर जो है वो ऐसी कैफियत से दो चार हो जाता है, फ़र्ज़ कीजिए जो पूंजी उसके पास ही चोरी हो गई, अब वो खड़ा है उसके पांव तले ज़मीन नहीं है, क्या करें, अजनबी जगह पर है। तो ऐसे हालात में मुसाफिरों की मदद भी यकीनन बहुत बड़ी नेकी का, अगरचे हमारे यहाँ आजकल मुख्तलिफ लोगों ने इसको धंधा बना लिया है, एक प्रोफेशन जो है बैगरी का, उसने अपने जो है मुख्तलिफ हथकंडे जो इस्तेमाल किए उसकी वजह से आदमी शक में पड़ जाता है कि पता नहीं ये जेन्युइन केस है या नहीं है, और ये जो शक है ये खुद अपनी जगह पर जेन्युइन है। लेकिन यह है कि बहरहाल इस इम्कान को आप रफा नहीं कर सकते कि हो सकता है कि कोई शख्स वाकई तो जेन्युइनली ज़रूरत के अंदर पड़ गया हो, कि उसके ऊपर ऐसी आफत आ गई कि उसकी जेब कट गई, उसकी सारी पूंजी जो है वो जाती रही, तो अब वो तो खड़ा हुआ है, मुअल्लक है हवा के अंदर, उसके पांव तले ज़मीन नहीं। अब ये काम जो है ये पहले है, नमाज बाद में है, वह अकाम सलाता व आता ज़कात। और दूसरा नुक्ता ये है कि ये ज़कात से इजाफी शय है, इसलिए कि ज़कात का जिक्र तो अलहदा हो रहा है, वह आता ज़कात, ज़कात तो अलहदा बयान हो रही है। और मैंने जैसा कि पहले अर्ज किया था कि इबादत के अंदर ज़कात तो आ गई, वो जो कहा गया वफ़ालुल खैर, तो अब मालूम हुआ वो उसके अलावा कोई इजाफी शय है। वही बात यहाँ आ रही है कि अकामत सलात व आत ज़कात से पहले जो जिक्र हो रहा है कि माल का खर्च करना, वातल माल अला हुब्बिहि ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वबन सबील वसाइलीन वफिर रिक़ाब, ये गोया के ज़कात के अलावा है। हुज़ूर की एक क्लियर हदीस है, इन्ना फिल माले लहक्कन सिवस सका, माल में तुम्हारे जो हक है अल्लाह का वो जकात के अलावा भी है। ये ना समझो जकात दे दी तो सारा हक अदा हो गया, नहीं, इन्ना फिल माले लहक्कन सिवस सका। और फिर आपने यही आयत पढ़ी, लैसल बिर्र अन तुवल्लू वुजूहकुम क़िबला अल-मशरिक़ वल-मग़रिब वलाकिन अल-बिर्र मन आमन बिल्लाहि वल-यौमिल आखिर वल-मलाइकति वल-किताबि वन-नबियीन वआतल माला अला हुब्बिहि ज़विल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वबन सबील वसाइलीन वफिर रिक़ाब व अकाम सलाता व आता ज़कात। तो ये चीज़ें जैसा कि मैंने अर्ज़ किया अगरचे अपनी जगह यूनिवर्सल हैं, हर मजहब में मौजूद हैं, हर कौम में मौजूद हैं, बल्कि एक अफसोसनाक हकीकत यह है कि आज हम अगर देखें तो मुसलमानों में ये काम कम है, हिंदुओं में हमसे ये काम कहीं ज़्यादा था। एक गंगाराम था जो अस्पताल बना के चला गया, हमारे यहाँ जो है वो बिजनेस हॉस्पिटल एक बना भी है तो सब लोगों ने जोर लगाकर बनाया है, हालांकि हमारे यहाँ गंगाराम की क्या हैसियत थी,
इस वक्त पैसे वाले जो हैं वो कहीं बढ़कर हैं, वो 100 गंगा ग्रामों से बढ़कर हैं, लेकिन नहीं, हमारे यहाँ ये काम कम है। ये काम जो है हिंदुओं में बहुत है, पुण्य का काम, सवाब का काम, पुण्य के काम, उसके ऊपर खर्च करते थे, कुएं खुदवाते थे, सबीले लगाते थे, घोड़ों के लिए, जानवरों के लिए पानी का इहतमाम कर रहे हैं, और ये कि फिर धर्मशालाएं बना रहे हैं, वो मुसाफिर खाने बना रहे हैं, ये सारे काम उनके यहाँ थे। बहरहाल हमारे यहाँ इसका जो मामला है उसको मैं एक सीरत के वाक़े से आपको ये सुना दूँ, और ये सीरत का वाक़या भी हुजूर पर वही के आगाज से कबल का है, अभी आगाज वही नहीं हुआ था। आपको मालूम है 25 बरस आपकी उम्र थी जब आपकी शादी हुई है हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से, और 40 बरस की उम्र में वही शुरू हुई है, तो 15 बरस जो है वो आपके इस दिवाज की ज़िंदगी जो है वो वही के आगाज से कबल की है। उसका वाक़या है कि हुजूर एक मरतबा कहीं बाहर से तशरीफ़ लाए और फिर बड़े गमगीन कैफियत में थे, और आपने कपड़ा एक ओढ़ा और लेट गए। हज़रत खदीजा ने समझ लिया कि कोई गम और कोई रंज की बात है, पूछा क्या मामला। फरमाया मैं गया था, जरा मक्के से बाहर निकल गया था, फलां वादी में मैंने देखा एक काफला ठहरा हुआ है, एक कबीला है, उनके जिस्मों पर कपड़ा नहीं, खाने को उनके पास कुछ नहीं है, नहायत लागिर हो गए फाकों के जरिए से, और मेरे पास कुछ है नहीं कि मैं उनकी मदद कर सकूं। ये क्यों? दौलत बहुत थी, लेकिन दौलत तो थी हज़रत खदीजा की, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती दौलत तो नहीं थी। तो इस पर हज़रत खदीजा ने रज़ी अल्लाह तआला, ये तफ़सीर कबीर में ये वाक़या मौजूद है इमाम राज़ी की, आपसे कहा अच्छा आप जाइए, फलां फलां बड़े बड़े ये सरदार थे, चौधरी थे कुरैश के, उन्हें बुला लाइए। जब आ गए तो इतनी देर में इतना बड़ा ढेर अशरफियों का लगा दिया कि जब आए हैं तो हुजूर बैठे हैं तो छुप गए उस ढेर के पीछे। फिर हज़रत खदीजा ने तमाम लोगों को गवाह बनाया कि आप सब लोग गवाह रहे, मैंने ये सारी दौलत मोहम्मद के हवाले कर दी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो जहां और जैसे चाहे खर्च करें। तो ये कैफियत जो है इधर हकीकत ये है खिदमत खल्क का यूनिवर्सल तसव्वुर, अमूमी तसव्वुर पूरी दुनिया में है, जो बेसिक ह्यूमन वैल्यूज में से है। और ये तसव्वुर वो है कि जो हुजूर पर वही से पहले पूरा का पूरा मौजूद था आपकी शख्सियत में, आपकी सीरत में, अभी वही नहीं आई है लेकिन ये चीज़ें मौजूद थी। इसलिए कि वाकया नोट कीजिए कि जब पहली वही आई है और हुजूर सरासीमा हो गए हैं, फरिश्ते से जो मुलाकात हुई गारे हिरा में, एक नया एक्सपीरियंस था, नया एक्सपीरियंस बिल्कुल, तो बड़ी तबीयत के अंदर जो है वो एक दहशत की सी कैफियत थी। तो सीरत की किताबों में आता है जब आप आए हैं तो आप पर लर्जा तारी था और आपने कहा जम्मिलूनी जम्मिलूनी, मुझे कम्बल उड़ा दो, लेट गए, आपको बुखार हो गया, और आपने कहा खशी तो अला नफसी, मुझे तो अपनी जान का अंदेशा है, ये क्या मेरे साथ वाकयात पेश आने शुरू हुए हैं, मुझे अंदेशा है कि मैं हलाक ना हो जाऊँ। इस पर हज़रत खदीजा ने फरमाया, अर्ज़ किया, अल्लाह आपको ज़ाय नहीं करेगा, आप तो यतीमों की सरपरस्ती करते हैं, बेवाओं की खबरगिरी करते हैं, मुसाफिरों की मेहमान नवाजी करते हैं, भूखों को खाना खिलाते हैं, आप में तो ये औसाफ मौजूद है, अल्लाह ताला कभी आपको हरगिज़ ज़ाय नहीं करेगा। यही बात हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में आती है। जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब इंतहाई मुखालफत हो रही थी और कुरैश जो है वो खुल्लम खुल्ला मुसलमानों को नमाज नहीं पढ़ने देते थे, तो उन्होंने कहा अच्छा मैं हिजरत करता हूँ, मैं भी जाता हूँ हबशा की तरफ जहाँ और लोग चले गए, मक्के से निकल पड़े हैं। तो इब्नु दगना एक बड़ा सरदार था, पहलवान था, ताकतवर आदमी था, साहिब असर था, वो रास्ते में मिल गया वो, मगर कहाँ चले? फरमाया कि मेरी कौम मुझे इबादत नहीं करने देती खुदा वाहिद की, तो मैं अब जा रहा हूँ अपना घर छोड़कर, मुल्क छोड़कर। फरमाया नहीं, तुम तो गरीबों की सरपरस्ती करते हो, तुम बेवाओं की खबरगिरी करते हो, तुम भूखों को खाना खिलाते हो, वी कांट अफोर्ड टू लूज यू, हम हरगिज आपको नहीं जाने देंगे, आप चलिए और मेरी अमान में है आप, आपको कोई नहीं रोकेगा। तो हजरत अबू बकर वापस आ गए, लेकिन इब्नु दगना ने यह बात कह ली कि आप बुलंद आवाज से कुरान ना पढ़ा करें, आप अपनी नमाज पढ़ें आराम से पढ़ें, लेकिन बुलंद आवाज से नहीं।
ये बुलंद आवाज़ जब आपकी आवाज़ निकल जाती है और दूसरे घरों में पहुंचती है तो उससे उन लोगों का जो रद्द अमल होता है वो शदीद होता है। तो चंद दिन तो हज़रत अबू बकर ने इसकी पाबंदी की, फिर आपने कहा तुम अपनी अमान अपने पास रखो, मैं ये काम नहीं कर सकता, और आपने बुलंद आवाज़ से कुरान मजीद पढ़ना शुरू कर दिया। तो मैं सिर्फ इस वक्त जो मैंने अर्ज़ किया है वो ये है कि खिदमत खल्क का एक ये तसव्वुर है जो हर शरीफ इंसान में, हर सलीमुल फितरत इंसान में, कत नज़र इससे कि उसका मजहब क्या है, उसकी कौमियत क्या है, वो किस मुल्क का रहने वाला, ये कॉमन है, ये यूनिवर्सल है। अलबत्ता आप दूसरी डायमेंशन है खिदमत खल्क की, वो है खास तौर पर इस्लाम से मुताल्लिक, इसलिए कि उसका ताल्लुक ईमान से है। ईमान हमें क्या बताता है, ये दुनिया की जिंदगी आरजी है, असल जिंदगी आखिरत की है। वह इन दारल आखिरत अलहियल हयावान, असल जो है आखिरत का घर जो है वो असल घर है, असल जिंदगी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि इस दुनिया की जिंदगी में किसी शख्स को भूख लगी हुई थी, उसके पेट में भूख की आग लगी हुई थी, आपने बुझा दी, खाना को दे दिया, खा लिया, उसने भूख बुझ गई। लेकिन वो शख्स चल रहा है उस रास्ते पर कि जो अगली जिंदगी में आखिरत में जहन्नम का ईंधन बनेगा, उसके लिए आपने कुछ नहीं सोचा। अगर वाकई आपको ये यकीन है कि असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है, तो फिर तो खिदमत खल्क ये है कि लोगों की आखिरत संवारने की कोशिश करो, उन्हें सीधे रास्ते की तरफ बुलाओ, उन्हें अपने खालिक और मालिक अल्लाह ताला के साथ मुतारिफ कराओ, गेट देम इंट्रोड्यूस टू अल्लाह, तारुफ हासिल हो जाए, मारफत हासिल हो जाए अल्लाह ताला, तारुफ यही है ना, मारफत हासिल हो जाना एक दूसरे की, और फिर यह कि वो अल्लाह ताला से लौ लगाएं, अल्लाह से मोहब्बत करें, अल्लाह ही को अपना मकसूद और मतलूब और माबूद और महबूब हकीकी बनाए ताकि उनकी आखिरत दुरुस्त हो। अगर ये हम नहीं कर रहे, और जाहिर बात है कि भूखे को खाना खिला दिया तो नेके काम तो है, लेकिन वो चल रहा है उस रास्ते पर कि जो उसे जहन्नम में लेकर जा रहा है, उस रास्ते से बचाकर और जन्नत के रास्ते पर लोगों को डालना जहां अबदी राहत होगी, जहां हमेशा हमेश के लिए रौहुन व रैहानुन व जन्नतुन नईम, उस रास्ते पर ले आना, ये सबसे बड़ी खिदमत खल्क है। यही वजह है कि वही के आगाज से पहले और वही के आगाज के बाद ये आपको कंट्रास्ट नजर आएगा सीरत मुहम्मदी में सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही के आगाज से पहले वो नेकी का खिदमत खल्क का तसव्वुर, भूखों को खाना खिलाना, मुसाफिरों की खिदमत करना, बेवाओं यतीमों की सरपरस्ती करना, ये बदरजे तमाम व कमाल सीरत मुहम्मदी में मौजूद है। लेकिन जैसे ही वही शुरू हो गई और ये हकीकत मुनकशफ हो गई कि असल जिंदगी तो वो है, ये तो आरजी है, 20 साल 30 साल 40 साल 50 साल खत्म हो जानी है, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। कोई शख्स अगर झुग्गी में रह रहा है उसको भी मौत आनी है, कोई शख्स महल में रह रहा है उसको भी मौत आनी है, और बिल आखिर डेथ द लेवलर एक नज़म हमने पढ़ी थी एफए के कोर्स में होती थी कि मौत तो आके सबको बराबर कर देती है। बड़े बड़े महलों में रहने वाले और बड़े जो है गदेलों पर सोने वाले और मखमली जो है उनके सारे लिबास और ये, लेकिन ये कि बहरहाल फिर उन्हें मिट्टी में मिलकर मिट्टी होना है, और गरीब आदमी जो है जो चाहे कहीं फुटपाथ पर सोकर रात गुजारता हो या किसी झुग्गी में रहता हो, वो भी मौत के बाद मिट्टी में मिलकर मिट्टी हो जाएगा। तो डेथ द लेवलर, ये मौत जो है वो आकर इंसान की ऊंच नीच को ख़त्म करके लेवल कर दे। लेकिन उसके बाद क्या होगा, बल तो सरून हयात दुनिया, कुरान मजीद कहता है कि तुम्हारा जो असल मर्स है, तुम्हारी जो असल बीमारी है वो क्या है, तुम दुनिया की जिंदगी को तरजीह देते हो, पसंद करते हो, वल आखिरत तो खैर हुआ आपका, जबकि आखिरत की जिंदगी जो है वो बहुत बेहतर है और बाकी रहने वाली है, ये खत्म होने वाली वो बाकी रहने वाली। तो जाहिर बात है कि फाइनाइट और इनफाइनाइट के दरमियान को रेशियो प्रोपोर्शन मुमकिन ही नहीं, वो इनफाइनाइट है, खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा हमेशा के लिए। उस जिंदगी को संवारना, उस जिंदगी को बेहतर बनाने की कोशिश करना, ये सबसे बड़ी खिदमत खल्क। लेकिन जैसा कि मैंने अर्ज किया, इसका ताल्लुक ईमान के साथ है। अगर आपको यकीन है
कि असल जिंदगी आखिरत की जिंदगी है, जैसे सूरह अनकबूत में फरमाया वइन्न दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यालमून, असल में तो आखिरत का घर जो है वो असल जिंदगी है, काश के इन्हें मालूम होता। तुम इसको जिंदगी समझे बैठे हो, ये तो आरजी सा ठिकाना है। एक बड़ी प्यारी तमसील हुजूर ने बयान फरमाई, माली वली दुनिया इन्नमा मसली कर आके बिन सदल्ला ताहता शजरत सुम्मा राहा फतरका, मुझे तुम्हारी इस दुनिया से क्या सरोकार, कोई ताल्लुक ही नहीं मेरा। मेरी मिसाल उस मुसाफिर की सी है, उस सवार की, ऊँटनी पर है या घोड़े पर है, सवार है, मुसाफिर है, वो किसी दरख्त के नीचे थोड़ी देर रुकता है सस्ताने को, आराम करने को, फिर वो अपना रास्ता लेता। वो दरख्त उसका घर नहीं है, वो मंजिल नहीं है, वो एक आरजी क़यामगाह है। तो ये दुनिया की जिंदगी तो हमारी आरजी क़यामगाह है, असल घर जो है वइन्न दारल आखिरत लहियल हयवान लौ कानू यालमून, आखिरत की जिंदगी जो है वो असल में असल जिंदगी है, काश के इन्हें मालूम हो। इसमें ऐसा भी होता था कि फिर हुजूर अपने घर की ख्वातीन को लेकर बैठते थे, एक एक का नाम लेकर, या फातिमतु बिन्त मुहम्मदिन अनकज़ी नफ्सक मिनन नार फइन्नी ला अमलिकु लक मिनल्लाहि शैया, ऐ फातिमा मोहम्मद की नूर चश्म लख्त जिगर, अपने आप को आग से बचाने की कोशिश करो अपने आमाल से, इसलिए कि मुझे तुम्हारे बारे में कोई इख्तियार हासिल नहीं होगा क़यामत के दिन। क़यामत के दिन इसलिए नहीं छूट जाओगी कि मोहम्मद की बेटी हो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नहीं, तुम्हारे आमाल होंगे। पेश कर गाफिल अमल कोई अगर दफ्तर में है, अगर है तो वो पेश करो। या सफ़ीयत उम्मत रसूलिल्लाह, ऐ सफ़िया अल्लाह के रसूल की फूफी, अनकज़ी नफ्सक मिनन नार फइन्नी ला अमलिकु लक मिनल्लाहि शैया, अपने आप को आग से बचाने की फिक्र करो, इसलिए कि मैं तुम्हारे काम नहीं आ सकूंगा, मुझे कोई इख्तियार हासिल नहीं हो। फिर एक और तमसील आपने दी है कि लोगों, मेरी और तुम्हारी मिसाल ऐसी है कि आग का एक बहुत बड़ा अलाव है, तुम्हें नजर नहीं आ रहा और तुम उसमें गिर पड़ने को तैयार हो। यूं समझिए कि अगर फर्ज कीजिए कि आप कहीं किसी रास्ते में बैठे हुए हैं और आपने देखा कि एक अंधा बेचारा सड़क पर चला जा रहा है और उसे मालूम नहीं कि आगे सड़क खुदी हुई है, वो टेलीफोन वालों ने या कोई गैस वालों ने या बिजली वालों ने सड़क खोदी हुई, तो अंदेशा है कि वो उस गड्ढे में गिर जाएगा। आप चीख कर कहते हैं उसे, बचो भाई, देखो कहां बढ़े चले जा रहे हो, आगे गड़ा है। और फर्ज कीजिए वो बहरा भी है, वो आपकी पुकार को भी नहीं सुन रहा, तो क्या होगा? फिर आप उठेंगे, दौड़ेंगे, भागेंगे, और हो सकता है कि वो गिर रहा हो और उसका कपड़ा पकड़ कर आप बचा ले उसको। ये होगा कि नहीं होगा? ये फितरत इंसानी है या नहीं? हाँ, ऐसे परवर्टेड लोग भी हो सकते हैं जो बैठकर तमाशा देखे देखे गिरता है क्या होता है, वो परवर्शन है, वो तो मस्त शुदा शख्सियत किसी की हो तो उसका तर्ज अमल ये होगा, वरना अगर फितरत है इंसान के अंदर और वो फितरत सलीमा है, उसकी नेचर जो है वो परवर्टेड नहीं है, तो फिर लाजिमन वो ये करेगा कि पहले पुकारेगा और अगर समझेगा ये तो बहरा भी है, ना ये देख रहा है ना सुन रहा है, तो दौड़कर फिर आदमी हो सकता है कि वो गिर रहा हो और आप उसका कपड़ा पकड़कर उसको बचाए। ये मिसाल दी है हुजूर ने कि मेरी और तुम्हारी मिसाल ऐसी है कि आग का एक अलाव है, वो तुम्हें नजर नहीं आ रहा, तुम उसे में गिर पड़ना चाहते हो, मैं तुम्हारे कपड़े पकड़ पकड़ कर घसीट रहा हूं, बचा रहा हूं। अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ए नबी बचाइए अपने अहलो आयाल को भी और अपने रिश्तेदारों को भी, बचाओ अपने आप को अल्लाह की आग से। इसी तरीके से अंजुल अशीरत का लकरबीन, अपने करीबी रिश्तेदारों को खबरदार कीजिए। तो ये दावत अल्लाह की तरफ, दावत ईमान की तरफ, दावत इस्लाम की तरफ, सही रास्ते पर आना, निजात के रास्ते पर लोगों को ले आना ताकि उनकी अबदी जिंदगी संवर जाए, वहां वो जहन्नम में झोंके जाने की बजाय जन्नत में दाखिल हो जाए, ये उस खिदमत खल्क से कई गुना बड़ी खिदमत खल्क है। चुनाचे जैसे ही हुजूर पर वही का आगाज हुआ, उसके बाद से लेकर हयात दुनियावी के आखिरी सांस तक आपने यही काम किया, लोगों को बचाना, आग से बचाना, अल्लाह के अजाब से बचाना, गलत रास्तों से वापस बुलाकर सही रास्ते पर चलाना। ये खिदमत खल्क की सेकंड डायमेंशन है,
लेकिन इसका ताल्लुक क्या है? ईमान के साथ। जिस शख्स के अंदर ईमान नहीं है, जाहिर बात है उसके सामने ये डायमेंशन नहीं आ सकती। वो डायमेंशन तो होगी कि भूखे को खाना खिला दो और बीमार की दवा दारू का बंदोबस्त कर दो, वो तो होगी, वो तो यूनिवर्सल है, जैसा कि मैंने अर्ज़ किया उसका ताल्लुक बेसिक ह्यूमन मोरालिटी से। लेकिन ईमान के साथ मुतालिक होकर खिदमत खल्क असल क्या है? लोगों को गुमराही के रास्तों से और जहन्नम की तरफ जाने वाले तौर तरीकों से बचाकर ईमान और इस्लाम के रास्ते पर गामजन कराना, ताकि उनकी अबदी उखरवी जिंदगी दुरुस्त हो जाए। अब एक थर्ड डायमेंशन है खिदमत खल्क का, एक तीसरा तसव्वुर। देखिए, जो इंसानी जिंदगी में इज्तिमाई निज़ाम होता है, अगर वो ज़ालिमाना है, एक्सप्लॉयटेटिव है, रिप्रेसिव है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ गलत हो रही है, जिसके नतीजे में एक तरफ दौलत के अंबार लगते चले जा रहे हैं, अमीर अमीर से अमीर तर होता जा रहा है, दूसरी तरफ गरीब गरीब से गरीब तर होता चला जा रहा है। अब इसमें एक रास्ता तो यह है कि इस निज़ाम को तो जूं के तूं बरकरार रखा जाए, लेकिन जो इस निज़ाम की वजह से भूख का शिकार हो गए उनको खिलाया जाए। ये आरसी, ये पैलिएटिव ट्रीटमेंट हुआ, मेडिकल साइंस में हम इसको कहेंगे पैलिएटिव ट्रीटमेंट है, उस भूख का कुछ ज्यादा कर दी। असल क्या होगा? उस निज़ाम को बदलो ताकि भूख पैदा ना हो, यह ना हो कि हैव्स और हैव नॉट्स के अंदर माशरा तकसीम हो जाए, कि एक तरफ दौलत के अंबार है और एक तरफ भूख है और एहतियाज है, इफलास है। जिसके लिए शाह वलीउल्लाह देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा है कि जिस माशरे में तकसीम दौलत का निज़ाम गलत हो जाता है, जिसके नतीजे में अमीर अमीर से अमीर तर, गरीब गरीब से गरीब तर होता चला जाता है, तो इंसानों की बहुत बड़ी तादाद वो है कि जो ढोर डंगर हैवानात की सतह पर गिर जाती, उन्हें अपना सारा वक्त, सारी मेहनत, सारी सलाहियत दो वक्त की रोटी के हुसूल में सर्फ करनी पड़ो। जैसे कि लद्दू ऊंट हो, या हल में जुता हुआ बैल हो, या कोल्हू का बैल हो, इंसानों की अजीम अक्सरियत इसी में लगी रहती। अब जाहिर बात है उनमें कोई आला ख्याल कहाँ से आएगा, कोई आला आइडिया, कोई उमदा ख्याल, को बुलंद ज़हनी और फिक्री और नजरियाती सतह तक रसाई नामुमकिन। दो वक्त की रोटी पूरी नहीं हो रही तो और कहाँ होगा। तो एक जो खिदमत खल्क का मामला है वो क्या है? इस जमीन में निजाम अदल कायम करो। इसकी मिसाल मैं आपको दूं कि एक चक्की में जब आप आटा पीसते हैं तो वो चारों तरफ आटे का ढेर बनता चला जाता है, इधर से उधर तक, चारों तरफ चक्की जो है उसके दो पार्टों के दरमियान से आटा निकलकर, फर्ज कीजिए कोई चक्की ऐसी है जो फिर तो रही है, चल रही है, लेकिन वो आटा एक तरफ फेंकती है दूसरी तरफ फेंकती नहीं। ये मिसाल है उस माशरे की जिसमें तकसीम दौलत का निज़ाम गलत हो गया। अल्लाह ताला ने वसाइल पैदा किए हैं, ये वसाइल चल रहे हैं, प्रोडक्शन हो रही है, लेकिन नतीजा क्या निकल रहा? निज़ाम इतना गलत है कि वो एक तबके को फायदा पहुंचा रहा है और दूसरे तबके को महरूम रख रहा है, महरूमीन। इस हालत में एक रास्ता तो ये हो सकता है, जैसा कि मैंने अर्ज किया कि जिनको बहुत कुछ दे दिया गया है, आटा ज्यादा मिल गया है, वो हातम ताई की कब्र पर लात मारे, थोड़ा सा आटा इनको भूखों को भी दे दे। ये है चैरिटी, ये है वो तसव्वुर पहला, कि आपके पास है, आप खाना खिला दें किसी को, भूखे को खिला दें, किसी के लिए कोई उसकी ज़रूरत पूरी कर दें। लेकिन इससे बड़ा काम क्या होगा कि इस निज़ाम को दुरुस्त करो, इस चक्की को सही करो, कि ये हर तरफ आटा जो है इवनली बराबर अंदाज के अंदर एतदाल के साथ फेंके, तमाम तबकात तक उसकी बरकात पहुंच जाए। वो निज़ाम कायम करो कि जिस निज़ाम में किफालत की जिम्मेदारी हुकूमत पर आ जाती है। देखिए, एक पर्सनल चैरिटी है कि आप किसी को खैरात दे रहे हैं, इसमें यकीनन खैरात लेने वाली की जो खुदी है वो मजरूह होती है, उसके एहसासात मजरूह होते हैं कि मैं मांग रहा हूं, मैं खा रहा हूं, मैं इससे ले रहा हूं। हदीस में भी आया है अल यदुल उलिया खैरु मिन अल यदिस सुफला,
देने वाला हाथ ऊपर होता है, लेने वाला हाथ नीचे होता है, ऊपर वाला हाथ नीचे वाले से बेहतर है। लेकिन अगर ये निजाम हुकूमत की सतह पर हो, ये हुकूमत की जिम्मेदारी हो, फिर वो पर्सनल चैरिटी का मामला खत्म हो जाता है। वो तो हुकूमत किफालत करने की जिम्मेदारी ले। आज मगरबी ममालिक में से बहुत सो में वेलफेयर का निज़ाम है, सोशल सिक्योरिटी का निज़ाम है, अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंसेस का निज़ाम है, ताकि कोई शख्स जो है किसी के सामने जाके हाथ ना फैलाए, हुकूमत देगी उसे। एक शहरी के एतबार से उसका हक है कि हुकूमत उसे दे, कम से कम उसकी बुनियादी जरूरियात जो है वो पूरी हो रही। ये अगर निज़ाम हम कायम नहीं करते कि हर इंसान की बुनियादी जरूरियात की किफालत हुकूमत के जिम्मे है। यही वजह है, देखिए आपने पढ़ा होगा सुना होगा कि खिलाफत राशिदा में, खुसूसन हजरत उमर के दौरे खिलाफत में, लोग जक़ात लेकर फिरते थे, कोई लेने वाला नहीं होता था। तो क्यों? पहली बात तो ये कि जक़ात तो हुकूमत को दी जाती है, लेकिन ये कि इस्लाम में ये है कानून में कि जो अमवाल ज़ाहिरा हैं उनकी जक़ात तो हुकूमत को देनी पड़ेगी, हुकूमत लेगी हिसाब से। तुम्हारी दुकान में 10 लाख का माल पड़ा है, 2.5% दे दो। तुम्हारे कारखाने में खाम माल इतना है, फ्रिश प्रोडक्ट इतना है, 2.5% दे दो। यह है हुकूमत का निज़ाम। लेकिन एक अम्वाले बातिना होते हैं, घरों में किसी ने कुछ रुपए रखे हुए हैं, कोई अपने वक्त के लिए, कोई आड़े वक्त के लिए। ये पुराने ज़माने में होता था कि तकिए के अंदर सीली है कि वो वहाँ पर रखे गए हैं, महफूज रहेंगे, किसी चोर को ख्याल नहीं होगा कि तकिए के अंदर भी पैसे हो सकते हैं। तो इन चीज़ों को कह दिया गया कि इनकी ज़कात आप खुद दे सकते हैं चाहे तो, और ये भी कि हुकूमत को देना चाहे तो हुकूमत को दे दें। उसके लिए जाकर तलाशी नहीं लेगी हुकूमत, घरों को जाकर जो है टटोलेगी नहीं कि घरों में संदूक के अंदर क्या रखा हुआ, जेवर कितना, नहीं। ये अम्वाले बातिना कहलाते हैं। अम्वाले बातिना की ज़कात वो फ़र्द खुद देने का उसको इख्तियार हासिल है, चाहे वो हुकूमत को दे दे, लो भाई ये भी ले लो। अम्वाले ज़ाहिरा की ज़कात तुमने ले ली है, बातिना की भी हाजिर है, और ये भी हो सकता है कि वह आप खुद दें। अच्छा, खुद देने में एक लज्जत तो है ना, वो जो हुजूर की हदीस अभी मैंने सुनाई, अलयदुल उरिया खैरु मिन अलयदि सुफला, देने वाला हाथ जो ऊपर होता है वो नीचे वाले हाथ से बेहतर है। तो एक लज्जत तो है ना कि आप दे रहे हैं, कोई ले रहा है, आप डोनर हैं, कोई रिसिपियंट है। लेकिन हजरत उमर के ज़माने में वो किफालत आम्मा का निज़ाम रियासत के तहत जब कायम हो चुका था, हर शहरी की बुनियादी ज़रूरियात की किफालत रियासत के ज़िम्मे है, तो अब कोई ज़कात काहे को ले। लिहाजा आपको ये वाकया मिलता है कि लोग अपनी ज़कात लेकर फिरते थे, उनका कबूल करने वाला कोई नहीं होता। वाई शुड दे एक्सेप्ट? हमारी जिम्मेदारी तो हुकूमत पर है। अब जाहिर बात है कि ये जो निज़ाम को बरपा करना है और एक्सप्लॉयटेटिव रिप्रेसिव अनजस्ट सिस्टम ऑफ लाइफ, पॉलिटिकल सोशो इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ लाइफ, उसको बदलना आसान काम नहीं है। जाहिर बात है कि हर निज़ाम के साथ वेस्टेड इंटरेस्ट होते हैं। अब जागीरदारी निज़ाम है, जागीरदार है, आप कहें जागीरदारी निज़ाम हम खत्म कर देंगे तो जागीरदार खत्म करने देगा आपको? दे आर बाउंड टू डिफेंड देयर सिस्टम, इसलिए कि उसके साथ उनके मराहत हैं, उनके फवायद हैं, उनके मफादात हैं, जिनकी हुकूमत है, जिनके बिलियन बिलियन डॉलर का जो है वो महल बनते हैं, वो आपको निज़ाम तो ख़त्म नहीं करने देंगे। इस निज़ाम को ख़त्म करने के लिए जिद्दोजहद करनी पड़ती है, इनकलाबी जिद्दोजहद। उसके लिए इनकलाबी जिद्दोजहद, पहले एक पार्टी वजूद में आए, डिसिप्लिन पार्टी, जो तन मन धन यहां तक के जान भी कुर्बान करने को तैयार। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ रशिया, बोल्शेविक्स, मेंशेविक्स, उन्होंने कोई कम कुर्बानियां नहीं दी थी, ऐसे ही जार की हुकूमत खत्म नहीं हुई थी, बड़ी कुर्बानियां देकर हुई। सहाबा किराम ने भी जब निजाम कायम किया हुजूर ने और सहाबा ने, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लज़ीन मअहू, तो सैकड़ों सहाबा को जामे शहादत नोश करना पड़ा कि नहीं? खुद हुजूर जख्मी हुए या नहीं हुए? आपके दंदारे मुबारक शहीद हुए कि नहीं हुए? आपके खून जो है उससे ओहद की मिट्टी और ताइफ की मिट्टी वो सैराब हुई या नहीं?
تو یہ انقلابی جدوجہد یہ پھر اسلام کی روح سے سب سے بڑی نیکی، چینج سسٹم، نظام کو بدلو، عادلانہ منصفانہ، بیسڈ آن جسٹس اینڈ فیئر پلے، جس میں ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ جو ہے وہ اکویٹیبل ہو، جس میں ہر فرد کی بنیادی ضروریات انڈر رائٹ کرے ریاست، اس نظام کو قائم کرنے کی جدوجہد کرو، یہ پھر نیکی کا سب سے اونچا تصور ہے۔ اسلام کو حضور نے ایک درخت سے تعبیر کیا، تشبیہ دی، جیسے درخت کی جڑ ہوتی ہے، تو اسلام کی جڑ کیا ہے؟ کلمہ شہادت، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر درخت کا ایک تنہ ہوتا ہے، تنہ کیا ہے اسلام کا؟ اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، زکوٰۃ کی ادائیگی اور نماز قائم کرنا۔ پھر درخت میں اوپر برگ و بار آتے ہیں، پتے ہیں، شاخیں ہیں، پھل لگ رہے ہیں، یہ اس کی چوٹی ہے۔ تو ذروۃ السلام منہ، اسلام کی چوٹی جو ہے وہ الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا، تاکہ اللہ تعالیٰ نے جو عادلانہ نظام دین الحق کی شکل میں، اسلام کی شکل میں، ان الدین عند اللہ الاسلام، جو حضور کے ذریعے سے پایا تکمیل کو پہنچا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اس دین کو قائم کرنے کے لیے جہاد کیا جائے، یہ سب سے اونچی نیکی۔ اور اس کا مقصد بھی کیا ہے؟ خدمت خلق، تاکہ لوگوں کو ظلم و ستم سے نجات دلائی جائے، اور لوگوں کے لیے ان کی زندگیوں کے اندر کی ضروریات کو وہاں پہنچایا جائے، ان کے ساتھ انصاف ہو۔ اس کے لیے تو خدمت خلق کے یہ تین لیولز ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھے۔ ایک یونیورسل ہے، کامن ٹو آل ہیومینٹی، بھوکے کو کھانا کھلانا، پیاسے کے لیے پانی کا بندوبست کرنا، بیمار کے لیے دوا دارو کا بندوبست کرنا، تیمارداری کا انتظام کرنا، ان کی دلجوئی ہے جا کر وزٹ کرنا ہے، اور جو بھی طریقے ہیں دنیا کے اندر عیادت ہے، اس کے علاوہ غریبوں، یتیموں، مسکینوں، ان کے لیے کوئی کوشش، یہ یونیورسل کانسیپٹ ہے، دس از دی بیس لائن۔ اس بیس لائن کے اوپر دو اور ڈائمنشنز ہیں جن کا تعلق خاص اسلام کے ساتھ ہے، ایکسکلوسیو۔ ایک کیا ہے؟ لوگوں کو دعوت دینا کہ وہ اللہ کے دین کی طرف، اللہ کی طرف آئیں، تاکہ ان کی ابدی زندگی، ہمیشہ کی زندگی، آخرت کی زندگی درست ہو جائے۔ اور دوسرا یہ کہ اس دنیا میں اس عادلانہ نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد کی جائے، کہ جس کے ذریعے سے نوع انسانی ہر قسم کے ظلم سے نجات پا جائے۔ بس میں اسی پر اکتفا کر رہا ہوں۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ اللہ اللہ یا ربی یا اللہ۔